हेलो दोस्तों, ये देखिए किचन का एयरलाइन कृष्णा प्लम्बर आपके साथ वीडियो शेयर करते हैं। ये देखिए हीट गन का यूज़ ज़रूर करिएगा। हीट गन यूज़ करने से क्या होता है कि पाइप में जो जलाने से काला दाग होता है वो नहीं आएगा और काम आपका बहुत ही अच्छा होगा। ये हमारा SWR का पाइप है 4 इंची, जिससे एयरलाइन हम लोग कर रहे हैं। ये हमारा फिटिंग कंप्लीट। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और लाइक करना ना भूलें। थैंक यू।